एक हरा भरा जंगल था। हर सुबह सूरज की किरणों पर पत्तों पर पड़ती थी। पंछी चहचहाते थे और हवा में फूलों की महक भर जाती थी। उसी जंगल में एक बहुत सुंदर मोर रहता था। नाम था मोरराज। मोरराज हर सुबह अपनी पूंछ फैलाकर नाचता और बोलता, देखो देखो मुझे देखो, मुझसे सुंदर इस जंगल में कोई है क्या? जंगल के सारे जानवर हंसते और बोलते, हाँ मोरराज, तुम तो सच में बहुत सुंदर हो। लेकिन धीरे धीरे उसका सौंदर्य घमंड में बदल गया। अब वो किसी से बात नहीं करता था। ना तो गिलहरी, ना खरगोश, ना तोते, यहाँ तक कि कौवा कालू से भी नहीं। एक दिन कौवा कालू उड़ते हुए आया और बोला, अरे ओ मोरराज, क्या बात है? आज तू बहुत अकड़ में लग रहा है। क्या कोई नया साबुन लगाया है क्या? मोहनराज ने अपनी गर्दन तिरछी घुमाई और बोला, ओ बेकार कौवे, तू मुझसे बात करने की हिम्मत कैसे कर रहा है? तेरे जैसे काले काले बदसूरत पंछी को मैं देखना भी पसंद नहीं करता। कौवा बोला, अरे वाह, रंग से क्या फर्क पड़ता है मोहनराज? अगर सुंदरता ही सब कुछ है तो फिर से इंसान हमें पिंजरे में क्यों नहीं रखते और तुझे क्यों पिंजरे में बंद रखते हैं? मोरराज चौंक गया। क्या मतलब? कौवा मुस्कुराकर बोला, मतलब ये कि तू सुंदर जरूर है लेकिन उड़ता कम है, नाचता ज़्यादा है। हम कौवे भले ही काले हैं लेकिन आज़ाद हैं, बुद्धिमान हैं, दुनिया की हर बात जानते हैं। मोरराज को ये बात चुभ गई। उसने तय किया कि कौवे को वो सबक सिखाएगा। अगले दिन मोरराज बोला, अरे ओ काले कौवे, चल आज हम दोनों प्रतियोगिता करते हैं। देखते हैं कौन ज़्यादा होशियार और सुंदर है। कौवा बोला, ठीक है मोहनराज, लेकिन शर्त क्या होगी? मोर बोला, जो हारेगा वो जंगल के सारे जानवर के सामने नाचेगा। कौवा ने कहा, वाह, तो क्या बात है, मज़ा ही आएगा। ठीक है, प्रतियोगिता तय हुई। मोरराज मुस्कुराया और बोला, आज बारिश होने वाली है। बारिश में सबसे अच्छा प्रदर्शन मैं ही करूँगा और मैं ही जीतूंगा। कौवा बोला, मान गया, याद रखना, जो घमंड करता है वो हमेशा फिसलता है। थोड़ी देर में बारिश हुई। मोरराज ने अपनी रंगीन पूंछ फैलाई और नाचना शुरू किया। सारे जानवर देखने लगे, कितना सुंदर नाचता है। लेकिन कुछ देर बाद पूंछ कीचड़ में गई, पंख भारी हो गए और मोर फिसलकर धड़ाम गिरा, मिट्टी से गिर पड़ा। सारे जंगल ठाका मार के हंस उठा। तोता चंपक बोले, अरे ओ मोरा, तू तो मिट्टी राजा बन गया है। मोर गुस्से में बोला, हंसो मत। कौवा तभी उड़कर आया। वो बारिश में उड़ रहा था। आसमान से नीचे आया और बोला, देखो दोस्तों, मैं उड़ भी सकता हूँ और भीग भी सकता हूँ और गिरता भी नहीं हूँ। सारे जानवर ने ताली बजाई। तभी बारिश थमी और मोर आज शर्मिंदा हो गया। उसने कौवे से कहा, भाई कालू, माफ़ कर दो, मैंने सच में बहुत घमंड किया। कौवा मुस्कुराया, कोई बात नहीं मोरराज, याद रखना, सुंदरता की चमक कुछ पल की होती है लेकिन अकल और विनम्रता की हमेशा की होती है। मोर बोला, तू सच्चा दोस्त है कालू, अब मैं किसी को नीचा नहीं दिखाऊंगा। तभी तोता बोला, चलो अब तुम दो दोस्ती पार्टी हो जाए। कौवा लाएगा पेड़ से जामुन और मोर करेगा अपने डांस का शो बिना घमंड के। सारा जंगल फिर से खुशी और संगीत में गूंज उठा। मोर नाचा, कौवा कांव कांव करता रहा और जानवरों ने कहा, अब ये असली दोस्ती है। सीख, जो घमंड करता है वो खुद गिरता है और जो विनम्र होता है उसकी असली ऊंचाई पर उड़ता है। सुंदरता नहीं, सादगी की समझ सच्चा गहना है। दोस्तों, अगर आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करती हूँ दोस्तों,